हेलो एवरीवन, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। जैसे कि आप सबको मालूम है कि सैमसंग M11 या फिर सैमसंग M01 में जब से सॉफ्टवेयर अपडेट आया है, एंड्रॉयड 11 का अपडेट आया है, तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम देखने को आ रहा है। जैसे कि मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है, मेरे साथ तो ये प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि हमारे ईयरफोन को लेकर के जब हम अपना ईयरफोन में अगर कभी भी हम अगर साउंड अगर सुनते हैं, जैसे कि कोई भी हम गाना सुनते हैं, तो क्या होता है कि हमारा जो वॉल्यूम है काफ़ी ज़्यादा मतलब कम हो गया है या फिर कम आ जाता है, धीरे धीरे चलता है और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाता है। तो आखिर ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है और इसको हम किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं, यहाँ पे 100% मैं आपको फिक्स करके दिखाऊंगा। और यहाँ पे बिल्कुल आसानी से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो वीडियो को आपको शुरू से लेकर के लास्ट तक देखना है, तभी आप इसको फिक्स कर पाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि आप लोग के प्यार और सपोर्ट की वजह से हमारा चैनल काफ़ी ज़्यादा ग्रो हो गया है। तो इसी तरीके से प्यार बनाए रखिएगा, फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम चलते हैं पहले मोबाइल की स्क्रीन की तरफ और वहाँ पर आके मैं आपको बताऊँगा कि आखिर ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और हम इसे किस तरीके से फिक्स करेंगे। गाइस, हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे स्क्रीन में हम क्या करेंगे। सबसे पहले जैसे कि आपका जो वॉल्यूम बटन होता है उससे हम वॉल्यूम को डाउन या अप करेंगे। तो यहाँ पे आपको 3 लाइन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपका यहाँ पे जो मीडिया फाइल होता है वो होता है आपकी वॉल्यूम की। तो आपको सिंपली से क्या करना है कि यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन में क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्या करना है कि आप यहाँ से कम करेंगे। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कम है और यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है। तो इसका मतलब ये है कि अभी आपका ईयरफोन कनेक्ट हो रखा है। आप जैसे कि मैं आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आ जाएगा, बिल्कुल ग्रीन आ जाएगा। लेकिन जैसे ही आप इसको कनेक्ट करेंगे, यहाँ आपका ईयरफोन जब भी कनेक्ट हो जाएगा तो इस तरीके से रेड सिग्नल यहाँ पे दिखाएगा। आपको इसे बिल्कुल ओवर कर देना। उसके बाद क्या करना है, 3 लाइन का ऑप्शन मिलता है मीडिया वॉल्यूम लिमिट। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आपको देखना है कि मीडिया वॉल्यूम लिमिट जो है आपका ये ऑन होना चाहिए। अगर ये आपका ऑफ रहेगा तो इससे क्या होता है कि आपका ईयरफोन में चलेगा और चलने के बाद ये धीरे धीरे मतलब आपका कम होते जाएगा आपका वॉल्यूम। तो आपको हमेशा इसको इस तरीके से करके रखना है और इसको हाई कर देना है। और सेट वॉल्यूम लिमिट पिन जो है इसको आपको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है, जैसा है इसी तरीके से इसको ऑफ रहने देना। तो ये काम आप कर देंगे तो आपके साथ जो ये प्रॉब्लम आ रही है वॉल्यूम डाउन का, ये नहीं आएगा। उसके बावजूद आपको क्या करना है, मैं आपको एक सेटिंग और बता देता हूँ। आपको क्या करना है कि अपने सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको एक ऑप्शन पहले कि आपको मिल रहा था, यहाँ पे साउंड में आएंगे और सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट। तो ये ऑप्शन में आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे आपका ऑप्शन आ रहा है डोबली एथमोस फॉर गेमिंग। तो इसको भी ऑन रखना और सबसे ऊपर आपको मिलता है डोबली एटमोस। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से। तो इसको आपको ऑटो में है तो इसको ऑटो में रखना है आपको। यहाँ पे आपको 4 ऑप्शन मिलता है, ऑटो, मूवी, म्यूजिक, वॉइस। तो आपको क्या करना चाहे तो इसको आप ऑटो में रख दीजिए। आप जब जैसे कि जिस तरीके का आप काम करेंगे उस तरीके से वर्क करेगा, या फिर आप म्यूजिक में रखेंगे तो सिर्फ म्यूजिक में वर्क रहेगा। तो आपको यहाँ पे ऑटो में रखना है। तो अब जब इस तरीके से इनको आप कर देंगे, यहाँ पे पूरा फाइनली जब आपका हो जाएगा, होने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन और मिलता है साउंड क्वालिटी के बाद क्या मिलता है कि सिस्टम साउंड वाइब्रेशन। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इस तरीके से है। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपको समझने वाली बात है कि यहाँ पे जो जैसे है इसको इसी तरीके से रखना है। यहाँ पे आपको आपकी जो ईयरफोन को लेकर के यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं दिया गया है। उसके बाद हम नीचे आप एक ऑप्शन और मिलता है सेपरेट ऐप साउंड। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आपका ऑप्शन है यहाँ पे इसी तरीके से। यहाँ पे सैमसंग ने अपडेट के बाद यहाँ पे भी कोई फीचर नहीं दिया है। अब बात करते हैं कि आपकी जो प्रॉब्लम है ऐसे में ठीक हो जाएगा या नहीं होगा। तो देखो आपके साथ जो ये प्रॉब्लम था, आपको जैसे कि मैंने बताया कि साउंड आपका वॉल्यूम क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप जब अपने सेटिंग के आइकन में आएंगे इस तरीके से 3 डॉट में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, मीडिया वॉल्यूम लिमिट करना। तो यहाँ पे आपको अक्सर इसको ऑन रखना है या ऑफ नहीं होना चाहिए, आपका यह ऑन रहेगा। ठीक है, इस तरीके से बस ऑन रखना है। आपका जो ईयरफोन में जो प्रॉब्लम आ रहा था वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर उसके बावजूद नहीं हो तो आपको क्या करना है कि आपको ध्यान देना है कि आपकी जो ईयरफोन की जो जैक होती है, जैक को क्या करना है कि आपको एक बार साफ़ कर देना है। जो आपके फ़ोन में जो ईयरफोन डालने की जो जैक होती है उसको आपको एक बार साफ़ करना है। साफ़ कैसे करेंगे, आपको क्या करना है कि किसी फ़ोन को आप सबसे पहले अपने ऑफ कर देंगे। किसी कपड़े में आपको थोड़ी सी पेट्रोल लेना है, लेने के बाद किसी कपड़े को वहाँ से डालेंगे, डालने के बाद उसको थोड़ा साफ़ कर देंगे। साफ़ जब आप कर देंगे पूरी तरीके से तो उसके बाद क्या करेंगे, थोड़ा सूखने देंगे। सुखाने के बाद आप जब दोबारा डालेंगे तो आपके साथ ये प्रॉब्लम नहीं होगा। हालांकि मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो ऑप्शन आप ऑन कर देंगे तो उसके बाद आपका ऐसा प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगा। अगर इसके बावजूद भी आपके पास अगर ऐसा प्रॉब्लम आया तो आप नीचे कमेंट करके बोल सकते हैं, लेकिन मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ कि इससे आपकी प्रॉब्लम जो है ख़त्म हो सकती है। तो छोटी सी वीडियो तो आपको कैसी लगी आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।